खांसी का घरेलू उपाय। थोड़े से पानी में सौंठ को पीसकर कुछ देर तक उबाल लें और जब पानी थोड़ा रह जाए तो इसे हल्का ठंडा करके पीने से खांसी में बहुत जल्दी आराम मिल जाता है। गुनगुने पानी में थोड़ा सा नमक डालकर गरारा करने से काफ़ी आराम होता है। तुलसी की पत्ती, काली मिर्च और थोड़ा सा नमक डालकर काढ़ा बना लें। फिर इसे दिन में 2-3 बार पीने से खांसी में बहुत जल्दी आराम मिल जाता है। शहद में किशमिश और मुनक्का मिलाकर खाने से खांसी में बहुत जल्दी आराम मिल जाता है। नींबू में पिसी हुई काली मिर्च और नमक मिला लें, फिर नींबू के रस को धीरे धीरे चाटें। इससे खांसी में बहुत जल्दी लाभ हो जाता है। 1 गिलास पानी में थोड़ा मेथी डालकर कुछ देर तक उबालें और जब पानी आधा रह जाए तो इसे छानकर पी लें। इसका सेवन रोजाना दिन में 1 बार जरूर करें। इससे खांसी की समस्या बहुत जल्दी खत्म हो जाएगी। तुलसी, अदरक और काली मिर्च की चाय पीने से खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। 1 गिलास पानी में थोड़ा सा सेंधा नमक डालकर कुछ देर तक उबालें और जब पानी आधा रह जाए तो हल्का ठंडा होने पर पी लें। शहद में त्रिफला मिलाकर खाने से खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। 5-6 लौंग को भूनकर तुलसी के पत्तों के साथ खाने से खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है।